السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة آل عمران کی یہ آیت نمبر 33 اور 34 ہے اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حکم فرما کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے اگر محبت الہی کا دعویٰ ہے تو تم میری پیروی کرو محبوب آپ فرمائیں کہ تم میری پیروی کرو تو رسول کی پیروی یہ محبت الہی کا ذریعہ جو بندہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ایمان لائے تقوی اختیار کرے تو پھر وہ بندہ کامیاب اب آگے کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں اپنے رسول سے جڑنے کا حکم دیا اور اس سے پہلے بھی کفار و مشرکین سے ان آیات سے پہلے کفار و مشرکین سے علیحدگی کا حکم دیا کہ تم کفار و مشرکین سے بچ کے رہو دور رہو اب رب ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم نوح اور آل ابراہیم آل عمران یعنی کہ حضرت ابراہیم کی اولاد عمران کی اولاد کو تمام جہانوں پر چن لیا تمام جہانوں میں سے چن لیا ذریتم بعض ہم بعض یہ ایک دوسرے کی اولادیں ہیں یہ ایک دوسرے کی نسل ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا جاننے والا یہ 33 اور 34 نمبر کی آیت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں یہ ارشاد فرمایا کہ کفر مشرکین سے علیحدہ رہنا ہے تو اب اور رسول کی پیروی کرنی ہے تو ایک سوال یہود و نصارہ کی طرف سے میں نے گزشتہ یعنی تفسیر میں بیان کیا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ تو اپنی منوانا چاہتے ہیں یہ تو اپنی پیروی کروانا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب اور ان لوگوں کا یہودیوں اور نصرانیوں کا رد فرمایا رد فرماتا ہے صرف یہی نہیں ان سے پہلے بھی جتنے انبیاء مرسلین آئے وہ بھی چنندہ تھے وہ بھی چنے ہوئے تھے منتخب تھے اللہ نے تمام جہانوں میں سے انہیں چن لیا چاہے وہ حضرت آدم ہوں چاہے حضرت نوح ہوں چاہے حضرت ابراہیم کی اولادیں ہوں چاہے حضرت عمران کی اولادیں ہوں سب کو اللہ نے چنا اور جنہیں چنا ہے وہ خاص ہیں تو جیسے ان کی پیروی کی جاتی تھی ان کے زمانے میں حکم تھا کہ ان کی پیروی کرو حضور کے زمانے میں حکم ہے کہ ان کی پیروی کرو ان کے زمانے میں ان کی پیروی کرو تو رب مل جائے حضور کے زمانے میں حضور کی پیروی کرو تو رب مل جائے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی پیروی کا حکم دیا کہ جب میرے محبوب کا زمانہ ہے تو میرے محبوب ہی کی پیروی کرنی ہوگی اور انہی کی پیروی سے تمہیں رب مل سکتا ہے اگر حضور کے زمانے میں کوئی موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کرے جیسا کہ یہودی کرتے ہیں یا کوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی کرے جیسا کہ نصارہ کریں رب فرماتا ہے تو تم کامیاب نہیں ہو سکتے ہے تو وہ بھی میرے برگزیدہ بندے لیکن ہر ایک کا ایک زمانہ تھا ہے نا ہر ایک کا اپنا ایک زمانہ تھا اس کے زمانے میں انہیں ان کی پیروی کی کامیاب ہو گئے لیکن وہ زمانہ ختم نئے نبی آئے تو اب ان کی پیروی اب یہودیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیروی حضرت موسیٰ کے زمانے میں کی تو کامیاب ہوئے پھر حضرت موسیٰ کا زمانہ پیریڈ جو ہے وہ ختم ہوا ان کی مدت ختم اب حضرت عیسیٰ آ گئے اللہ نے فرمایا اب عیسیٰ پر ایمان لاؤ تو یہودیوں کو بھی حکم ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے لیکن یہودی لائے نہیں وہ کہنے ہمارے موسیٰ کافی ہیں ہمارے موسیٰ کافی ہیں ہم کو عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کی ضرورت نہیں اور یہ تو نبی نہیں ہے یہ تو اللہ کے نبی رسول ہے ہی نہیں انہوں نے انکار کر دیا اور جب انہوں نے انکار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اسلام سے خارج کر دیا اب تم کافر ہو پہلے حضرت موسیٰ کو مانتے تھے تو مومن ہوتے تھے اب حضرت عیسیٰ کو نہ مان کر اگرچہ موسیٰ کو مانتے ہو لیکن عیسیٰ کو نہیں مانتے کافر اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پیریڈ چل رہا ہے تو جو بھی بندہ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے گا وہ مومن وہ اسلام میں داخل لیکن پھر ایک زمانہ آیا کہ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام 570 سال بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو تسلیم کا پیریڈ ختم ان کا زمانہ ختم اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اب حضور کا زمانہ اسٹارٹ ہوا اب حکم ہے کہ ان کی پیروی کرو اب ان پر ایمان لاؤ انہیں مانو
अब अगर कोई हत मूसा को, हत ईसा को मानता रहे, हत इब्राहिम को, हत आदम, हत नूह, किसी को माने, वो मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि हुजूर को ना मान ले। अच्छा, सिर्फ हुजूर को मानना काफ़ी नहीं, हम कहें कि हम किसी को नहीं मानते, सिर्फ हुजूर को मानते हैं, काफ़ी नहीं। हुजूर को मानने का मतलब ही ये है कि अल्लाह के रसूल, यानी मानना क्या है, ईमान लाना किसे कहते हैं? कहते हैं कि ईमान नाम तस्दीकुम बिमा जाअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ लेकर आए, मिन इंद रब्बी, अपने रब की जानिब से जो कुछ लेकर आए उसको मान लेना, यह है ईमान। तो अब अल्लाह के रसूल क्या लेकर आए? अल्लाह के रसूल कुरान लेकर आए हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तालीमात लेकर आए, तो सरकार ने हत मूसा को भी नबी बताया, हत ईसा को भी नबी बताया, हत आदम और इब्राहिम की बात की है, हत शुएब की बात की, हत सालेह की बात की, हत यानी तमाम अंबिया किराम की बात की है, और हमें हुक्म दिया कि क्या, हमें क्या हुक्म हुआ, आमन और रसूल बिमाउन, इसमें जो है यानी कि तमाम अंबिया और मुरसलीन पर रसूलुल्लाह भी ईमान रखते हैं, हमें भी ईमान लाना है, हमें भी ईमान लाना है ना। तो अब ये अल्लाह के रसूल की तालीमात और आप जो अल्लाह के पास से लाए हैं वो क्या है कि तमाम रसूलों पर ईमान, तमाम किताबों पर ईमान, तमाम फरिश्तों पर ईमान, क़यामत के दिन पर ईमान है ना, और मरने के बाद उठाए जाने पर ईमान, ये सारे ईमान। अब ये रसूलुल्लाह लेकर आए तो हमें मानना ज़रूरी। तो कहने की बात ये है कि अब हुजूर ही को मानना ये लाजिम और ज़रूरी है, और हुजूर के सदक़े में सबको मानेंगे। हुजूर को मानना ज़रूरी, हुजूर के सदक़े में सबको मानना। 1,24,000, हम कितने मानते हैं अम्बिया मुरसलीन? 1,24,000 कमो बेश, ये हमने कमो बेश लगा दिया। एक ज़ईफ़ हदीस है, ज़ईफ़ हदीस है यानी कमज़ोर हदीस है, और कमज़ोर हदीसें अक्सर ज़ईफ़ क्यों होती है, मैं एक बात याद आई तो मैं आपको बताऊँ। ये कहते हैं ना ज़ईफ़ हदीस है, ये हदीस तो ज़ईफ़ है, कमज़ोर, ज़ईफ़ का मतलब कमज़ोर, तो इसको नहीं मानते, ये तो ज़ईफ़ हदीस है, इसको नहीं मानते। ज़ईफ़ हदीस का मतलब ये है कि उसे बयान करने वाला कमज़ोर है, उसको बयान करने वाला कमज़ोर है ना भाई। ये अल्लाह के रसूल से फ़लाँ सहाबी ने सुनी, सहाबी से ताबई ने सुनी, ताबई से तबे ताबई ने सुनी, तबे ताबई से आगे यानी कि किसी मुहद्दिस ने सुनी, उनसे किसी मुहद्दिस ने, फिर उनसे किसी मुहद्दिस ने सुनी। अब ये पूरी लंबी लिस्ट है सरकार से लेकर उस मुहद्दिस तक, फिर बाद में वो किताब में लिख दी गई, तो अब मुँह ज़बानी सुनाई नहीं जाती, किताब पढ़कर बता दी जाती है। एक ज़माना वो था कि मुहद्दिसीन मुँह ज़बानी याद करते और याद करके फिर सुनाते और लोगों को बताते थे, अब वो ज़माना ख़त्म हुआ। तो अब यानी वो जो मुँह ज़बानी सुनाते थे ना, तो उसमें नाम लेना ज़रूरी होता था, नाम लेना ज़रूरी होता था कि भाई मुझसे फ़लाने हदीस बयान की, मेरे उस्ताद वो हैं, उन्हें फ़लाने बयान की, उनसे फ़लाने बयान की, उनसे फ़लाने बयान की, उनसे फ़लाँ सहाबी ने, उनसे अल्लाह के रसूल ने बयान की। ये पूरी लंबी लिस्ट, और ये पूरी लिस्ट याद रखना भी ज़रूरी होता था। अगर याद ना रखो डायरेक्ट उस ज़माने में, अगर डायरेक्ट कहें तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया झूठा आदमी है, तूने कब रसूलुल्लाह को पाया, तेरा तो ज़माना ही बहुत दूर का है, तू कैसे कहता कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया? तो फिर उसे कहना पड़ता नहीं मैंने नहीं सुना, वो फ़लाँ सहाबी। अच्छा तो तूने वो सहाबी से मुलाकात की? नहीं नहीं उनसे मुलाकात नहीं हुई, लेकिन वो फ़लाँ सहाबी से ताबई ने सुना। अच्छा तूने ताबई से मुलाकात की? नहीं नहीं मैंने ताबई से भी नहीं मुलाकात की। तो तू कैसे बयान कर रहा है? तबे ताबईन ने बयान किया। तो तूने तबे ताबईन से मुलाकात की? हाँ मैंने तबे ताबईन से मुलाकात की, या नहीं उनके बाद वाले से मुलाकात की? नहीं उनके बाद के बाद वाले से मुलाकात की। लेकिन यहाँ साबित करना पड़ता, एक बंदा आकर कहता अल्लाह के रसूल ने ऐसा फरमाया, अरे कहाँ से बोल रहा है तू, कहाँ से लाया ये हदीस, तूने सरकार को तो देखा नहीं, तूने सरकार से सुनी हदीस? नहीं, तो किससे सुनी? अब बयान करना, मैंने अपने फ़लाँ उस्ताद से सुनी, उन्होंने फ़लाँ उस्ताद से, उन्होंने फ़लाँ से, उन्होंने फ़लाँ से, उन्होंने फ़लाँ से, उन्होंने अल्लाह के रसूल से सुनी। ये लिस्ट जब तक नामों की सनद, इसे कहते सनद, और सरकार ने जो फरमाया वो मतन, ये दो चीज़ें, एक है सनद जो फलां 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 से सुनी, ये सनद है ना, सर्टिफिकेट, ये है सर्टिफिकेट, और वो जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया वो है मतन। तो कहने के बाद अब ये मैं बता ही रहा था कि ज़ईफ़ किसे कहते हैं। अब ये जो लिस्ट है नामों की, उसमें एक बंदा ऐसा है कि वो तो है ना झूठा आदमी था, यानी कि झूठ भी बोलता था, पकड़ा गया है झूठ बोलने में, पकड़ा गया कई मरतबा उसको झूठ बोलते हुए हमने सुना। या कभी ऐसा होता कि उसका तो दिमाग कमज़ोर था, वो तो क्या करता था कि ये लाइन को इस लाइन में मिला देता था, उस लाइन को इस लाइन में मिला देता था,
कमज़ोर दिमाग का था, वो तो हदीस बयान करता था तो ये टुकड़ा कभी छूट जाता था, कभी इस टुकड़े में इस हदीस का टुकड़ा इसमें, कभी इस हदीस का टुकड़ा उसमें मिला देता था, दिमाग कमज़ोर था। तो आदमी यानी कि वो रावी जो है ना वो कमज़ोर है। अब जब रावी कमज़ोर तो हदीस कमज़ोर, लेकिन किसी को नहीं पता कि वो हदीस वाकई में सही है या कमज़ोर है, वो किसी को नहीं पता, वो नहीं पता कि वो हदीस कैसी है। लेकिन हम तो इन पर नज़र रखते हैं कि ये कैसे हैं, बयान करने वाला कैसा, ठीक है। आजकल भी हम यानी कि तकरीरें सुनते हैं ना, तो हमसे लोग पूछते हैं कि फ़लाँ की तकरीर सुननी चाहिए कि नहीं सुननी चाहिए, तो हम कहते हैं कि भाई फ़लाँ की सुनोगे तो इसमें ये प्रॉब्लम्स हैं, ये प्रॉब्लम्स हैं, वो तो ऐसा है, वो तो वैसा है, अगर उसकी सुनोगे तो ये ख़राबी हो सकती है तो मत सुनो, या उसकी सुन सकते हैं, हाँ भाई सुन सकते हैं, अच्छा अच्छी बात है, वो अच्छे हैं, सही है, आप उसकी सुन सकते हैं। तो कहने की बात ये कि जो बोल रहा है ना उसकी बातों पर हमें यकीन करना है, उसकी बात कैसी है वो कैसे पता चलेगा, वो बोलने वाला कैसा है वो उससे पता चलेगा, है ना। बहुत से लोगों के बारे में जो यानी बहुत पॉपुलर है, इतने पॉपुलर, इतने मशहूर हैं कि पूरी दुनिया में उनके नाम का डंका बजता है, हर कोई उन्हें पहचानता है, हर कोई यूट्यूब पर उन्हें लिए बैठा रहता है, लेकिन हम जानते हैं, हमें पता है कि बंदा उठपटांग कुछ भी बोलता है, हमें पता है, हम यानी नहीं बयान करते, हम किसी को नहीं बताते कि भाई ऐसा है, लेकिन हमें पता है कि वो उठपटांग कुछ भी बोलता है, उसकी बातें एहतियात से सुननी चाहिए। वो ऐसा बंदा कि अगर सुनो तो फिर उलमा से रابطہ भी करना चाहिए, अगर आपको कुछ नया लगे तो पूछ लो कि मौलाना ऐसा है, यानी किसी बड़े आलिम से पूछ लो कि क्या मौलाना ऐसा है, किसी मुफ्ती से पूछ लो कि क्या मुफ्ती साहब ऐसा है, है ना। तो वो बताएगा कि वो तकरीर करने वाले ने जो बात कही वो सही है गलत है, वो बताएगा, है ना। ये अभी के नहीं, ये पुराने ज़माने से चला आ रहा है। एक मिसाल के तौर पर एक एग्ज़ाम्पल दे दूं, एक मौलाना हैं, मुकर्रर थे, ख़तीब मुकर्रर, अल्लामा मोइनुल वाइज मोइन, अल्लामा मोइन वाइज़ुल काशफी या मोइनुल काशफी वाइज़ थे, मुकर्रर थे, तकरीर करते थे, है ना। तो उन्होंने एक किताब भी लिखी है, और भी किताबें लिखी होगी, लेकिन एक किताब जो हमारे सामने है वो है मआरिजुन नबुवत, मआरिजुन मदारिजुन नबुवत एक है, वो अल्लामा अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की है, वो तो मोतबर है एकदम परफेक्ट, लेकिन एक है मआरिजुन नबुवत, मदारिजुन नबुवत नहीं, मआरिजुन नबुवत, ये अल्लामा मुल्ला वाइज़ुल काशफी की, अल्लामा मोइन वाइज़ुल काशफी, उनकी ये किताब है, और वो अपने ज़माने के मुकर्रर थे, तकरीर करते थे। तो उन्होंने तकरीर में लोगों को, पब्लिक खुश होनी चाहिए ना, तो बना बना कर भी वाक्य बयान कर देते, बना बना कर भी वाक्य बयान कर देते कुछ भी। तो उन्होंने अपनी किताब में भी कुछ ऐसे वाक्यात लिखे हैं, और तकरीरों में उनकी यानी जो वाक्यात फेमस हुए, मशहूर हुए, तो वो चले आ रहे हैं, आज तक चले आ रहे हैं। तो अब आला हज़रत से उनके बारे में पूछा गया कि भाई वो कैसे, उनकी किताब कैसी, आला हज़रत ने फरमा गैर मोतबर है, गैर मोतबर है, उनकी किताब भी गैर मोतबर है, वो उठपटांग कुछ भी लिख देते हैं, कुछ भी बयान कर देते, कोई भी वाकया जो सही ना हो वो भी बयान कर दिया, जो दुरुस्त नहीं है वो भी बयान कर दिया। तो ये यानी कि सुनी हुई बातों पर ज़्यादा यकीन नहीं होता, और जो उलमा होते हैं उन्हें पता होता है कि कौन कैसा है। ये और बात है कि उलमा खामोश रहते हैं, किसी के बारे में कुछ कहते नहीं हैं, क्यों क्यों, इसलिए कि फितना होगा, लोग कहेंगे ये बहुत बड़ा अपने आप को आलिम अल्लामा समझ रहा है ना, इसके लिए वो फलां वो कैसे ज़ोरदार तकरीर करते हैं, इसको कुछ आता जाता नहीं है और कह रहा है कि ऐसा। तो इसलिए उलमा खामोश रहते, कभी कहते नहीं हैं, लेकिन उलमा को पता होता है, अगर आप उलमा से उनकी बातों के बारे में पूछो तो फिर आपको पता चलेगा कि हाँ भाई कौन सी बात सही है कौन सी बात गलत। अब आप सोचोगे इतनी ज़्यादा इतनी तकरीरें सुने तो किसके बारे में पूछना कि कौन सी बात सही है, लेकिन एक कॉमन एक होता है, कॉमन बातें जो मशहूर होती हैं तो आपको पता है कि भाई हर कोई बयान करता है, चलो ठीक है। कुछ नई नई बातें आ जाती है, आपने पूछ लिया ना मैंने कभी सुना नहीं था, चलो पूछ लेते हैं, या उन्होंने ऐसा कहा, आपको दिल में कुछ थोड़ा सा खटक रहा है, थोड़ा खटक रहा है कि यार ये ऐसा बोले सही है कि नहीं है, है ना, तो आपने पूछ लिया तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ सही है या नहीं है। बहरहाल तो बयान करने वालों के एतबार से हदीस ज़ईफ़। अब एक हदीस है, हदीस ज़ईफ़ है, नाखून बुध के दिन नाखून काटने के ताल्लुक से, कि बुध के दिन नाखून नहीं काटना चाहिए वरना बर्स की यानी कोढ़ की बीमारी होती है, वो जो सफ़ेद दाग हो जाते हैं ना उसकी बीमारी होती है। अब हदीस ज़ईफ़, हदीस कैसी ज़ईफ़। तो एक हनफी आलिम थे, हमारे आलिम थे, हनफी थे, उन्होंने ये हदीस पढ़ी, और एक दिन बुध के दिन नाखून काटने बैठे, किसी ने कहा कि भाई अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया, उन्होंने कहा वो ज़ईफ़ हदीस है, वो हदीस कैसी है ज़ईफ़ है। उन्होंने नाखून काट लिए बुध के दिन, है ना, बर्स की बीमारी हो गई।
बीमारी हो गई बर्स की। अब जब हो गई तो अब ख्याल आया यार ज़ईफ़ हदीस, लेकिन बस मैंने अमल यानी नहीं किया, उसे छोड़ दिया तो बीमारी हो गई। रात में सोए तो सरकार की ज़ियारत हुई, ख्वाब में अल्लाह के रसूल की ज़ियारत हुई। सरकार ने फरमाया क्या हुआ? क्या रसूलल्लाह मैंने नाखून काट लिए बुध को, आपने मना किया था, फिर भी बर्स की बीमारी हो गई। सरकार ने फरमाया तूने क्यों हदीस पर अमल नहीं किया? क्या रसूलल्लाह वो ज़ईफ़ हदीस थी। सरकार ने फरमाया ज़ईफ़ ही सही, ज़ईफ़ ही थी, लेकिन तुझे ये तो पता था कि मेरी है, तुझे ये तो पता था कि मेरी हदीस है, मैंने कहा है, है ना। तो ज़ईफ़ अल्लाह के रसूल ने कहा वो कमज़ोर नहीं है। कमज़ोरी आती कहाँ से? रावियों के बयान करने वालों के अतबार से कमज़ोरी आती। तो हम हर ज़ईफ़ हदीस को हम यानी अहकामात में कबूल नहीं करते, हलाल हराम साबित करने के लिए हम ज़ईफ़ हदीस को कबूल नहीं करते। नहीं, वो तो ज़ईफ़ है, उसको रहने दो, उसे रहने दो। लेकिन फ़ज़ाइल आमाल में अमल करने के अतबार से जो फ़ज़ाइल आमाल, भाई ये करो तो इतना सवाब, ज़ईफ़ हदीस है कोई बात नहीं, अमल कर, सवाब अल्लाह अता फ़रमाएगा, सवाब अल्लाह अता फ़रमाएगा, है ना। शब बरात हो चाहे शब क़द्र हो, उसमें ये नमाज़ पढ़ो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया इतना सवाब। हदीस कैसी? अगर एक होती मनगढ़ंत झूठी हदीस किसी ने अपने आप से बना ली, वो है मनगढ़ंत मौजू, उसे कहते हैं मौजू हदीस। तो वो मनगढ़ंत हदीस है, अगर मनगढ़ंत हदीस है तब तो फिर उस पर अमल करने की ज़रूरत, वो तो झूठी हदीस है। लेकिन ज़ईफ़ हदीस है, आप अमल कीजिए, अल्लाह से उम्मीद रखिए, अल्लाह सवाब अता फ़रमाएगा, है ना। तो फ़ज़ाइल आमाल में अमल की फजीलत बयान करने वाली कोई ज़ईफ़ हदीस हो तो उस पर भी अमल कर लेना चाहिए। बहरहाल, तो कहने की बात ये कि ये यानी कि समझे हदीस यानी कमज़ोर कैसे होती, वो मैंने आप लोगों को बता दिया कि हदीस कमज़ोर कैसे होती है। बहरहाल, ये अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ना, हाँ मैं ये बता रहा था कि एक ज़ईफ़ हदीस में ये तादाद आई अम्बिया इकराम की, अम्बिया इकराम की ज़ईफ़ हदीस है कि अल्लाह 1,24,000 अम्बिया इकराम दुनिया में तशरीफ़ लाए। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं 1,24,000 अम्बिया इकराम आए, लेकिन हदीस ज़ईफ़ है, कमज़ोर है। हो सकता है कि सही हो सकता है सही ना हो, तो हमने अपनी तरफ से एक वर्ड मिला दिया, कम ज़्यादा 1,24,000 कम वेश अम्बिया इकराम आए। मतलब ये कि 1,24,000 कम, अगर कम हो तब भी हमारा ईमान है, ज़्यादा हो तब भी हमारा ईमान है, हम न कम कर रहे हैं न ज़्यादा कर रहे हैं, जितने हों उन सब पर हमारा ईमान है। हमें पता कितने नबियों के बारे में, हमें पता कितने नबियों के बारे में, कुरान में 25 नबियों का जिक्र आया, 25 नबियों के नाम आए हैं, 25 नबी उनके नाम आए, अहादीस में कुछ अम्बिया इकराम का जिक्र आया, बस बहुत बहुत तो आपको 40-50 नबियों के बारे में पता हो सकता है, हालांकि इतने सब नहीं है, कम है, लेकिन मान लो कि 40-50 नबियों के बारे में पता, बाकी कहाँ गए? 1,24,000 कमो बेश अम्बिया इकराम में से बाकी सब कहाँ? 40-50 ही आपको पता है ना, 1,24,000 गायब हैं, या 23,500 कम वेश गायब है ना, वो सब अम्बिया इकराम, हमारा ईमान उन पर भी है, हमें नहीं पता वो कौन है, ना नाम पता ना कुछ हाल पता, कुछ नहीं पता, लेकिन हमारा ईमान है कि अल्लाह ने जिन जिन को नबी और रसूल बनाकर भेजा हम सब पर ईमान लाए, चाहे हम जानते हो या ना जानते हो। तो सारे अम्बिया मुरसलीन पर हमारा ईमान है, हमने सबको माना कि जिसको भी अल्लाह ने भेजा हम मानते हैं, चाहे हमें पता हो या ना पता हो। तो अल्लाह ने इन अम्बिया मुरसलीन को चुन लिया है, चुना है सारे इंसानों में से, यानी कि अल्लाह ने सारे इंसानों की रूह पैदा की तो उन रूहों में से चुन लिया ये। अच्छा, चुना किनको? अब आप सोचें कि अगर यानी कि किसी चीज़ में से कोई चीज़ है उसमें से हम चुन कर अलग कर लें, आम आप ख़रीद रहे हैं चुन कर, आलू ख़रीद रहे हैं चुन कर, टमाटर ख़रीदते हैं चुन कर, औरतें देखें वो कह रहे हैं नहीं चुनना नहीं ऐसे लेना, क्या कह फिर नहीं लेना, औरतों को सुकून ही नहीं मिलेगा अगर चुनने ना दिया जाए तो। क्यों? इसलिए कि भाई चुनेंगे चुन कर तो हम देख कर लेंगे, माल चेक करके लेंगे, परफेक्ट होना चाहिए, बिल्कुल अच्छा होना चाहिए, है ना। तो अब टमाटर आलू ख़रीद रहे हैं या कोई भी चीज़ हम ख़रीद रहे हैं तो देख करके ठीक है, अगर ज़रा भी सुराख नज़र आ रहा है, थोड़ा काला थोड़ा दबा हुआ नज़र आ रहा है, हम साइड में कर नहीं ये नहीं दूसरा उठा है, है ना, तो हम चुन कर ले रहे हैं। ये क्यों? ताकि परफेक्ट सब्ज़ी हमें हासिल हो, परफेक्ट माल हासिल हो। ये चुनने का फ़ायदा ये होता है, अल्लाह ने सारे लोगों की रूहों में से अम्बिया इकराम को चुन लिया
मतलब परफेक्ट लोगों को चुना है, परफेक्ट लोगों को चुना है, ऐसे लोगों को जो बेऐब हैं, जिनसे कभी कोई सगीरा गुनाह भी नहीं हो सकता, कोई कबीरा गुनाह भी नहीं हो सकता, ऐसे लोग चुने, सगीरा भी नहीं कबीरा भी नहीं, यानी कि बड़े गुनाह तो दूर की बात, चोरी जिना है ना, गीबत चुगली, ये तो बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, ये तो बहुत बड़ी बात है, छोटे छोटे गुनाह भी नहीं हो सकते, छोटे छोटे गुनाह भी उनसे नहीं हो सकते। तो अल्लाह ने सारे लोगों में से इन्हें चुन लिया, और जब चुना है तो जाहिर सी बात है वो ख़ास हैं, वो स्पेशल हैं, वो ख़ास हैं कि सारे करोड़ों अब जो खरबों अरबों खरबों यानी कितनी गिनती हमें पता भी नहीं, इतने इंसानों में से अल्लाह ने 124,000 कमोबेश को चुन लिया, भाई ये साइड में हो जाओ, ये प्राइवेट, ये ख़ास, ये स्पेशल लोग हैं, है ना। तो अल्लाह ने इन्हें चुना, ये ख़ास बिल्कुल, तो फिर ये सब के सब मकबूल हैं, ये सब के सब अल्लाह के नज़दीक मकबूल हैं, है ना, सब मकबूल, सब सारे इंसानों में सबसे अफजल, सारे इंसानों में सबसे अफजल, लेकिन फिर उनमें कुछ दर्जात हैं, उनमें कुछ दर्जात है कि एक नबी दूसरे नबी से अफजल है, किसी को कोई ख़ास सिफत अता फरमाए, किसी को कोई और ख़ास सिफत अता फरमाए, किसी को कुछ मौजज़ा दिया, किसी को कुछ और मौजज़ा दिया, तो किसी न किसी में कुछ ख़ास सिफत अता फरमाए। अल्लाह ने यहाँ जिन अम्बिया का जिक्र किया, बेशक अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को चुना, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को चुना, आले इब्राहिम और आले इमरान को चुना, तमाम जहानों में से, अच्छा तमाम जो आलमीन फरमाया ना, आलमीन, तो इस आलमीन में जितने आलम हैं, है ना, बाज़ उलमा फरमाते 18,000 आलम हैं, 18,000 आलम है ना, ये कौन से आलम, आलम इंसान है, आलम हैवान यानी जानवरों का, आलम नबातात हैं, दरख्तों का आलम है ना, इसी तरह से आलम समा है, आसमान का आलम है, आलम अर्द है, आलम यानी कि तहत सरा है, आलम अरश आज़म है, तो फिर आलम मलाइका है, आलम जिन है ना, इसी तरह से आलम अरवाह हैं, और भी जितने बहुत से आलम हैं, आलम खुशकोतर यानी कि ज़मीन का भी एक आलम है, तो वहीं पर यानी कि समंदर का भी एक आलम है, वो भी एक आलम है ना, तो बहरहाल ये मुख्तलिफ आलम है, इन सारे आलमों में से, सारे आलमों में से अल्लाह ने इन लोगों को चुना है, तो पता ही चला कि ये जो चुने हुए हैं ये तमाम से अफजल हैं, तमाम से अफजल, फरिश्तों से भी अफजल है, जिन्नों से भी अफजल है, मलाइका मुकर्रबीन से भी अफजल है, और जितनी कायनात में जितनी मखलूकात हैं सबसे अफजल हैं ये, इनसे अफजल कोई नहीं, लेकिन इनके मुख्तलिफ दर्जे, उनमें से अल्लाह ने हज़रत आदम का जिक्र किया, अल्लाह ने आदम को चुना, हज़रत आदम का जिक्र क्यों किया इस आयत में ख़ास तौर पर, इसलिए कि हज़रत आदम अबुल बशर हैं, सारी इंसानियत के बाप हैं, सारी इंसानियत के बाप अबुल बशर सबसे पहले इंसान हैं, है ना, और अल्लाह ने आपको खलीफतुल्लाह फरमाया, इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, ए फरिश्तों सुनो, मैं ज़मीन में अपना एक नाइब, अपना खलीफा बनाने वाला हूँ, अल्लाह अपना नाइब बना रहा है, नाइब बना रहा है, तो अल्लाह ने अपना खलीफा खलीफतुल्लाह हज़रत आदम को करार दिया, मस्जिद मलाइका बनाया, फरिश्तों को हुक्म दिया सजदा करो, उस जुदुल आदम, आदम को सजदा, तो मस्जिद मलाइका बनाया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो तस्लीम ही की पुश्त से सारी इंसानियत को पैदा किया, सारे अंबिया को पैदा किया, सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन को पैदा किया, है ना, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये शर्फ हासिल है, तो इस वजह से आपका जिक्र किया। इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ख़ास तौर पर जिक्र किया, इसलिए कि हज़रत आदम के बाद सारी इंसानियत के अबे सानी दूसरे बाप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, अबे सानी कहे जाते हैं, वालिद दोम, दूसरे वालिद, पहले आदम हैं तो दूसरे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, इसलिए कि जब तूफ़ान आया कश्ती में जितने मोमिनीन सवार थे, बाज़ रिवायतों में आता है कि 70 थे, है ना, हम 70 मान कर चलें, तो 70 मोमिनीन थे, जब कश्ती यानी कि तूफ़ान ख़त्म हुआ, कश्ती जुदी पहाड़ पर लगी, फिर सारे लोग उतरे, फिर उन्होंने वापस से दोबारा अपना क़याम किया, बस्ती बसाई। अब ये जितने मोमिनीन थे वो सब भी इंतकाल कर गए, उनकी नस्ल आगे चली नहीं, उनकी नस्ल आगे नहीं चली, फिर हज़रत नूह और आपकी बीवी का भी इंतकाल हो गया, उनकी भी तीन औलादें थी, तीन की तीन रही, चौथी हुई नहीं,
हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की। लेकिन ये तीन औलादें हज़रत, मैंने पहले भी बताया था, अगले पहले भी तफसीर में बयान किया कि हज़रत साम, हज़रत हाम और हज़रत याफिस, इन तीन की औलादें आज पूरी दुनिया में फैली हुई है। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तीन बेटों से पूरी दुनिया में औलादें फैली। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ये अबे सानी हैं, दूसरे बाप हैं। और फिर ये कि हज़रत आदम के बाद ये दुनिया में सबसे पहले नबी हैं कि जिन्होंने अल्लाह का पैगाम इंसानियत में आम किया, फैलाया। ये वो पहले नबी हैं कि जिनकी कौम पर अजाब आया, ये वो पहले नबी हैं कि जिनकी कौम पर अजाब आया और इन्हें अजाब से डराया गया। तो इस एतबार से इनका ख़ास ज़िक्र। और फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म नबियों में से हैं, उलुल अज़्म आला पैगंबरों में से पांच उलुल अज़्म हैं, उनमें से एक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम भी हैं। ये पांच उलुल अज़्म में हज़रत नूह हैं, हज़रत इब्राहिम, हज़रत मूसा, हज़रत ईसा और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पांच हैं, नूह, हज़रत इब्राहिम, हज़रत मूसा, हज़रत ईसा और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पांच उलुल अज़्म हैं। तो उलुल अज़्म में से ये पहले हैं। तो इस एतबार से भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का यहाँ पर जिक्र किया। अल्लाह ने तूफ़ान से नजात अता फ़रमाई हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, आपकी कश्ती पार लगाई। तो इस एतबार से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र किया। और बाद के जितने अंबिया हैं, जितने भी अंबिया किराम हैं, सब के सब हज़रत नूह की दावत के ताबे हैं। जो दावत हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दी, वही दावत सरकार तक सारे नबियों ने अपनी अपनी कौमों को दी है। तो सारे अम्बिया मुरसलीन दावत देने में, दावत तबलीग में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ताबे और पैरोकार हैं। तो इस एतबार से भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाया। उसके अलावा अब अल्लाह ने फरमाया कि आले इब्राहिम, आले इब्राहिम, हज़रत इब्राहिम की औलादें, आल आले इब्राहिम इसलिए जिक्र किया कि चूँकि हज़रत यानी इब्राहिम का जिक्र और उनकी औलाद का जिक्र है। आले इब्राहिम, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलील हैं, उलुल अज़्म में से हैं, अल्लाह के खलील हैं, दोस्त अल्लाह ने अपना दोस्त करार दिया और आपको आग से बचाया, है ना, नारे नमरूद से आपको महफूज रखा। आपके लिए यानी आपने खाने काबा की तामीर की है, आपने और आपके बेटे हज़रत इस्माइल ने मिलकर, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है आप की औलादों में अम्बिया इकराम की लंबी चौड़ी लिस्ट है, है ना। आपके दो बेटे हज़रत इस्माइल और हज़रत इसहाक, हज़रत इस्माइल की औलाद में सरकार हैं, एक ही नबी हैं। हज़रत इस्माइल की के ख़ानदान में पूरे यानी कि नस्ल में एक नबी, वो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम दूसरे बेटे, छोटे बेटे हज़रत इसहाक, उनकी उनके बेटे याकूब, याकूब के 12 बेटे और उनकी नस्ल में अम्बिया ही अम्बिया, अम्बिया ही अम्बिया, यानी कि लाखों अम्बिया, हज़ारों अम्बिया उन्हीं की नस्ल से हैं। 1,24,000 में से अक्सर अम्बिया इन्हीं की नस्ल में से हैं। उन्हीं में हज़रत मूसा ईसा भी हैं, उन्हीं में सुलेमान दाऊद भी हैं और उन्हीं में सारे बहुत से हैं, है ना। हज़रत यूशा भी हैं, हज़रत शुएब भी हैं, यानी जितनों के हमें नाम पता वो अक्सर के अक्सर जो है ना वो इन्हीं की औलादें हैं। हज़रत इसहाक, हज़रत इसहाक और हज़रत इसहाक के बेटे याकूब, और याकूब ही का नाम बनी इसराइल, याकूब का नाम इसराइल और उनके 12 बेटे उन्हें बनू इसराइल कहा जाता है। और इन्हीं की नस्ल में बादशाहत भी रही, इन्हीं की नस्ल में नबूवत भी रही और ये चलती रही यहाँ तक कि हज़रत ईसा तक नबूवत बनू इसराइल में रही। हज़रत इसहाक से लेकर, हज़रत इसहाक से लेकर हज़रत है ना ईसा तक बनू इसराइल में नबूवत रही और कहीं नबूवत नहीं थी, है ना। और फिर हज़रत ईसा बनू इसराइल के खातिमुन नबीयीन हैं, आखिरी नबी, बनू इसराइल के आखिरी नबी, बनू इसराइल की नबूवत का दरवाज़ा हज़रत ईसा पर बंद, फिर बनू इस्माइल में नबी आए। और वो ऐसे नबी हैं जिन्होंने नबूवत का ही दरवाज़ा बंद कर दिया कि अब कोई नबी नहीं आएगा, किसी नस्ल में नहीं आएगा, किसी ख़ानदान में नहीं आएगा, है ना। वो सारे नबियों के खातिम हैं और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनू इसराइल के खातिम नबीयीन हैं, है ना। तो बहरहाल ये उनके बाद बनू इसराइल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और वो आखिरी नबी बनकर आए कि आपके बाद कोई नबी ना होगा। तो इस एतबार से आले इब्राहिम का जिक्र किया। और आले इमरान, इमरान दो हैं बस, ये मैं एक आखिरी बात बता दूँ, उसके बाद फिर तफसीर इंशाल्लाह आइंदा संडे में हम करेंगे। इमरान जो आले इमरान का, इमरान की औलादें, है ना, उन्हें भी चुन लिया अल्लाह ने। इमरान दो हैं, दो इमरान हैं, एक हज़रत मूसा और हारून के वालिद इमरान हैं, एक हज़रत मूसा और हारून ये दोनों भाई हैं और इनके वालिद जो हैं हज़रत
इमरान हैं, और एक हज़रत मरियम के अब्बा वालिद वो भी इमरान हैं, मरियम बिनते इमरान, तो वो भी इमरान की बेटी हैं हज़रत मरियम, तो दो इमरान हैं, और इन दोनों इमरान के बीच में 1800 साल का फासला है, 1800 साल का फासला। हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के जो अब्बा वालिद हैं इमरान, वो इमरान, और हज़रत मरियम के वालिद हज़रत ईसा के नाना ये इमरान, इन दोनों इमरानों के दरमियान 1800 साल का फासला, 18 सदियों का फासला है ना। अब हज़रत यहाँ आले इमरान से मुराद ज़्यादातर ये हो सकता है कि हज़रत मरियम के जो वालिद हैं इमरान, उन्हीं का जिक्र हो, इसलिए कि यानी आले इमरान इमरान की औलादों को चुन लिया, यानी इमरान की औलाद में हज़रत मरियम को चुना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को चुना, इन दो को चुना है, हज़रत मरियम और हज़रत ईसा, और इनका जिक्र यहाँ मुराद हो, हालाँकि वो इमरान का भी हो सकता है मुराद कि उनके ख़ानदान में तो बहुत अंबिया इकराम हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन ये इसलिए कि आगे फिर जो जिक्र आएगा ना वो हज़रत ईसा और मरियम ही का जिक्र आने वाला है, तो इस एतबार से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ इमरान से मुराद कौन हो, हज़रत ईसा के नाना हज़रत मरियम के वालिद, वो इमरान हो सकते हैं। तो बहरहाल ये यानी कि इन लोगों का तज़किरा किया अल्लाह तबारक व तआला ने, और आले इब्राहिम में अल्लाह के रसूल भी शामिल हैं, आले इब्राहिम में अल्लाह के रसूल भी शामिल, तो इन सब को अल्लाह ने तमाम जहान वालों में से मुंतखब कर लिया, चुन लिया है ना। तो बहरहाल ये अंबिया इकराम का जिक्र अल्लाह ने फरमाया, और अंबिया का जिक्र फरमाकर अल्लाह ने अपने महबूब की बड़ाई बयान फरमाई है, तारीफ बयान फरमाई कि मेरे महबूब पर हाथ उंगली उठाते हो, मेरे महबूब के बारे में सोचते हो कि वो कहते हैं मेरी पैरवी करो, अबे तुमसे इनसे पहले जितने अंबिया आए ना मैंने उनकी पैरवी का हुक्म दिया था, अब ये आए हैं तो इनकी पैरवी का हुक्म है, और जो इनकी पैरवी करेगा मैं उसी से राजी होऊंगा, जो इनकी पैरवी नहीं करता मैं उससे राजी भी नहीं होने वाला हूं। तो बहरहाल ये आगे यानी इस आयत के बारे में और भी कुछ बातें बहुत सी यानी अभी तफसीर बाकी है, इंशाल्लाह ये तफसीर हम आइंदा बयान करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।